मैं बैठू पकड़ नीचे हम नीचे में हैंड कर सकते हैं वरना आउट हो जाएंगे। आ जाए स्टेज के ऊपर आ जाए। काटो ना ये मेरी कलम से आपको एक चीज बता दूं ये मैं बैठू पकड़ नीचे हम नीचे में हैंड कर सकते हैं वरना आउट हो जाएंगे। आ जाए स्टेज के ऊपर आ जाए। काटो ना ये मेरी कलम से आपको एक चीज बता दूं ये मैं बैठू पकड़ नीचे हम नीचे में हैंड कर सकते हैं वरना आउट हो जाएंगे। आ जाए स्टेज के ऊपर आ जाए। काटो ना ये मेरी कलम से आपको एक चीज बता दूं ये मैं बैठू पकड़ नीचे हम नीचे में हैंड कर सकते हैं वरना आउट हो जाएंगे। आ जाए स्टेज के ऊपर आ जाए। काटो ना ये